अस्सलाम वालेकुम जी साहब भाई, कैसे हैं? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। माशाल्लाह से शेड में आए हुए हैं। मौसम बहुत ही खूबसूरत हुआ था सरगोदे का। अभी धूप निकली हुई है और अभी शाम का टाइम है। पैरट्स को हम दाना वगैरह डालने के लिए आए हैं रिंग नेक को, और वो भी पैरट्स खाने के लिए आ जाएंगे अभी थोड़ी देर तक। मेरी वजह से वो आ नहीं रहे हैं। बाकी ये जो येलो रिंग नेक है, ये देखें इसको ज़रा, इसकी शरारतें चेक करें कैसे कर रही है ये। आज मौसम बहुत ही खूबसूरत हुआ था। सुबह फर्स्ट टाइम बारिश हो गई थी और मौसम काफ़ी ठंडा हो गया था। टेम्परेचर भी हमारे सरगोदे में तकरीबन 30 है और 31। बाकी अभी शेड में आए हुए थे पैरट्स को दाना वगैरह डालने के लिए। इनको दाना डाल दिया है और अब देखेंगे कितने मज़े से खा रहे हैं। और हमारे साथ जो आया है जैकी भी आया है, और जैकी पैरट्स को देख के ना थोड़ा सा परेशान हो गया है। पता नहीं ये क्यों ऊपर आके थोड़ा सा घबरा जाता है। लेकिन ये देखें माशाल्लाह, खाने के लिए इनको आज मैंने दिया खीरा और जामुन। ये फ्लाई इनकी माशाल्लाह काफ़ी बेहतर है। देखें फ्लाई कर रहे हैं पैरट। और लेकिन मुझसे डरते भी बहुत ज़्यादा, मुझसे ये काफ़ी डरते हैं, लेकिन खाने के लिए भी आ नहीं रहे हैं। और बाकी जो ये साथ वाले पैरट हैं ये नहीं मुझसे डरते, ये मेरे बिल्कुल करीब आ जाते हैं। ये देखें ज़रा आप, ये ज़रा डोर ओपन करके आपको दिखाता हूँ। ये वाले पैरट और देखें जी दूसरे पैरट भी। चलो चलो बाहर नहीं आना, ये बाहर। जैकी देखे मेरे शोल्डर पे बैठा हुआ है और ये पैरट्स वगैरह देख रहे हैं इसको। मैंने नीचे जाना है तो इन्होंने सही तरीके से खाना पीना शुरू करना है, वरना ये खाएंगे नहीं कुछ भी। क्योंकि वो देखें ना, वो जो दूसरे पैरट हैं ये देखें ये आ रहे हैं। ज़रा मैं साइड पे हो जाता हूँ, ये आपको दिखाता हूँ। अब ये खाने के लिए आएंगे। वो देखें लड़ रहे हैं एक दूसरे के साथ। अब चारों के चार नीचे आ गए, चारों नीचे आ गए हैं पैरट। एक एक उठा के फ्लाई करके ऊपर लेके जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो उससे गिर गया नीचे। मैं ज़रा ना इस साइड पे होके वीडियो बनाता हूँ। यहाँ पे वीडियो सही आएगी। ये देखें कैसे लड़ रहे हैं एक दूसरे के साथ और करीब नहीं आ रहे हैं। उसकी वजह ये है क्योंकि मैं इनके करीब बिल्कुल पास खड़ा हुआ हूँ, उस वजह से ये नहीं आ रहे हैं। काफ़ी ज़्यादा इसमें ये खाने के लिए ना इनको दिया हुआ खीरा भी और चना भी है, लेकिन वो एक दूसरे से लड़ रहे हैं। क्योंकि ये देखिए कैसे लड़ रहे हैं। ये देखें कब आया खाने के लिए। वो देखें मुर्गियों की नीचे मौज हुई हुई है।
दो पैरेट मज़े से ये हैं और मुर्गियाँ नीचे से उठा के खा रही हैं। और जैकी को भी जैकी भी आ गया पास मेरे। और ओके जी, मुझे इजाज़त दें, दुआओं में याद रखें, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। इंशाल्लाह अगले व्लॉग में मुलाकात होगी और अपना बहुत सारा ख्याल रखें। ओके, अल्लाह हाफिज़।